हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है अमित और आप देख रहे हैं दिल्ली एनसीआर का नंबर 1 सर्विस सेंटर सूरज कंप्यूटर्स। ये आज हमारे पास एक लेनोवो का लैपटॉप आया है जिसका मॉडल है लेनोवो Z370। ये 13 इंच में मशीन होती है तो काफ़ी पुरानी, तो पर फिर भी अच्छा परफॉर्मेंस करती है। तो इसके कीबोर्ड में प्रॉब्लम आ रखी थी, इसका कीबोर्ड चेंज कर रहे हैं। और यदि हम बात करें परफॉर्मेंस की तो हमने आपको बता ही दिया, ये बहुत अच्छा परफॉर्मेंस करती है। इसमें कस्टमर ने एसएसडी भी लगवाया हुआ है, तो एसएसडी लगवाने के बाद ये विंडो 10 भी सपोर्ट करती है। तो आपके इसमें यदि कोई प्रॉब्लम आ रही हो और कोई ऐसा कि आप उसे फेंकना चाह रहे हो तो ना फेंके। ये जैसा 10-10 साल पुरानी मशीन है, आप इसको यूज कर सकते हैं। कोई स्लो की प्रॉब्लम आ रही है तो एसएसडी लगा के यूज कर सकते हैं।